أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، لا يستوون عند الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله، وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان، وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا، إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين. مسجدیں شرک کے ساتھ آباد نہیں ہوتی. شرک کرنے والوں کو یہ حق نہیں کہ وہ اللہ کی مساجد کی آبادی کا دم بھرے، اس حالت میں کہ وہ اپنے کفر پر گواہ ہوں. ان کے سارے اعمال اکارت جائیں گے اور وہ دوزخ میں ہمیشہ رہیں گے. مسجدوں کو آباد کرنے والے وہ ہوتے ہیں جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور صرف اللہ سے ڈرتے ہیں. ایسے لوگ امید ہے کہ ہدایت یافتہ ہوں گے. کیا تم نے حاجیوں کو پانی پلانے اور مسجد حرام کی تعمیر کرنے اور اس کو ظاہری طور پر آباد رکھنے کو اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھنے والوں اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والوں کے عمل کے برابر سمجھ لیا؟ یہ لوگ اللہ کے نزدیک برابر نہیں ہیں. مشرک کے عمل کا اعتبار ہی نہیں اور مومن کا عمل قابل قبول ہے، اور اللہ ایسے غلط کاروں کو ہدایت نہیں دیتا ہے. اللہ کے باغیوں سے تعلق کی گنجائش نہیں. جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی اور اللہ کے راستے میں اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ذریعے جہاد کیا، وہ اللہ کے ہاں بڑا مقام رکھتے ہیں اور وہی کامیاب و کامران ہیں. ان کا پروردگار ان کو اپنی رحمت، خوشنودی اور جنتوں کی بشارت دیتا ہے، جہاں ان کو دائمی نعمتوں سے سرفراز کیا جائے گا اور وہ ہمیشہ وہاں رہیں گے. یقیناً اللہ تعالیٰ کے پاس بڑا اجر ہے. اے ایمان والو، اپنے باپ دادوں بھائی بندوں سے اصلاً تعلق نہ رکھو اگر وہ ایمان پر کفر کو ترجیح دیں.
और तुम में से जो भी उनके साथ दोस्ती और ताल्लुक रखेगा वो जालिम होगा। उसने सुलूक हो सकता है कल्बी ताल्लुक नहीं, अल्लाह के बागियों से ईमान वालों का कल्बी ताल्लुक नहीं हो सकता। कह दीजिए कि अगर तुम्हारे बाप दादे और तुम्हारे बेटे पोते और तुम्हारे भाई बंद और तुम्हारी बीवियाँ और तुम्हारे अहले ख़ानदान और वो माल जो तुमने हासिल कर रखे हैं और वो तिजारत जिसके मान पड़ जाने का तुमको अंदेशा लगा रहता है और वो मकानात जो तुम्हें अच्छे लगते हैं, तुम्हारे नज़दीक अल्लाह और उसके रसूल और उसके रास्ते में जिहाद और जद्दोजहद से ज़्यादा पसंदीदा और मरगूब है, तो अल्लाह के फैसले का इंतज़ार करो। और अल्लाह मासियत पेशा लोगों को हिदायत नहीं देता है। सूरतुल बराअ कि ये आयत करीमा है, आयत नंबर 17 से आयत नंबर 24 तक जिनकी तिलावत की गई और उनका रवां तर्जमा पेश किया गया है। सूरतुल बराअ का जहाँ तक ताल्लुक है, इसमें अल्लाह ताला की तरफ से बेजारी का एक आम ऐलान किया गया है और ये उन लोगों के लिए किया गया था जो मक्का मुकर्रमा में मुशरिकाने ज़िंदगी गुजारते रहे और जिन्होंने तौहीद की दावत कबूल न करते हुए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को हिजरत पर मजबूर किया था, जिन्होंने एक छोटी सी मुस्लिम अकलियत पर जुल्म के पहाड़ तोड़े थे, जिन्होंने उनके खिलाफ साजिशें की थी, जिन्होंने उनको सताया था। और जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमान हिजरत करके मदीने मुनव्वर आ गए थे तो वहाँ पर भी उनको चैन से बैठने नहीं दिया था, उन पर जंगें थोपी थी और मुसलमानों ने उनसे कभी बद्र के मैदान में जंग की और कभी उहद पहाड़ के दामन में जंग की और कभी वो जंग की जो मुत्तहिदा महाज से की गई और जिसको जंग खंदक के नाम से भी याद किया जाता है, और कभी उनसे हुदैबिया के मैदान में सुलह भी की और फिर वो वक्त भी आया कि मक्का मुकर्रमा फतेह हुआ। तो उनको मुखातब करके ये बात कही गई थी कि तुम जुल्म करते रहे, सितम ढाते रहे और मुसलमानों को निशाना बनाते रहे, उनके साथ ज़ातियाँ करते रहे। एक दौर था जो गुजरा, फिर तुम उस मारके के मैदान में आए जिसमें तुम्हें शिकस्तों का सामना करना पड़ा। तुम ये समझते थे कि उस उभरती हुई ताकत का खात्मा कर दोगे, लेकिन तुम्हारा खात्मा होता चला गया। अब तुम्हें ये बात मालूम हो जाना चाहिए कि जिस मरकज़ इस्लाम को तुमने शिर्क का अड्डा बनाया था, अब उसकी तथहीर का वक्त आ चुका है और उसकी तथहीर का अमल जारी और सारी है। और सिर्फ उस मरकज़ का ही नहीं, उसके अलावा जो खित्ते और इलाके हैं सबको उस शिर्क से और कुफर से पाक किया जाएगा और मरकज़ को ख़ास तौर पर तुम्हारे वजूद से पाक किया जाएगा। अल्लाह तुमसे अपनी बेजारी का इजहार करता है, नबी बेजारी का इजहार करते हैं और तुमको ये उनका करम है, उनका फजल है, वो 4 महीने की मोहलत दे रहे हैं, एक लंबी मोहलत दे रहे हैं कि तुम अभी भी गौर कर लो और जो बात तुम्हारे समझ में अब तक नहीं आ सकी थी, तुम ये समझते थे कि तुम गालिब आओगे, पर अब तो वो तुम्हारे समझ में आ गई होगी कि तुम मगलूब हो चुके हो, तुम्हारी ताकत टूट चुकी है और तुम्हारे कसबल निकल चुके हैं, तुम बेहैसियत हो चुके हो। अब भी हिदायत हासिल कर लो तो अल्लाह के यहाँ मगफरत का दामन बड़ा वसी है और अल्लाह ताला की रहमत के मुस्तहिक हो सकते हो, लेकिन अगर तुम तौबा नहीं करते हो, अपने कुफर और शिर्क से रुजू नहीं करते हो, इकामत सलात और इताए ज़कात का अमल नहीं करते हो, बदनी और माली इबादात के निज़ाम को इख्तियार नहीं करते हो, तो फिर याद रखो कि न सिर्फ ये कि तुमको शिकस्त से दोचार किया गया, अब तुमसे इस ज़मीन को पाक भी किया जाएगा। ये बातें इरशाद फरमाई गई थी। अब यहाँ पर जो बात कही जा रही है बड़ी अहमियत रखती है और ज़ाहिर है कि खिताब गुज़श्ता आयतों में भी सिर्फ उनसे नहीं, जो उस वक्त की सूरत हाल थी उसकी तस्वीर ज़रूर पेश की गई है, उसका नक्शा पेश किया गया है, लेकिन आयात करीमा दायमी हैं, अबदी हैं
और क़यामत तक उनका ख़िताब है। और जब जब जहाँ जहाँ वैसे हालात होंगे तो वह आयात करीमा मुंतबिक होंगी और उनका ख़िताब होगा। अहले ईमान को जो ख़िताब है वो उनकी तरफ मुतवज्जे होगा और मुशरिकीन व कुफ्फार को जो ख़िताब है वो उनकी तरफ मुतवज्जे होगा। अब यहाँ जो बात इरशाद फरमाई जा रही है वो ये कि तुम मुशरिक हो, काफिर हो और दावा करते हो कि तुम मस्जिद हराम के और काबे के मुतवल्ली हो। काबा तो मरकज़ तौहीद रहा, उसको तो कायम ही किया गया था इसलिए कि वो तौहीद का मरकज़ हो, न सिर्फ मरकज़ तौहीद का हो बल्कि तमाम बंदों की इबादतों उनकी नमाज का क़िबला हो। वो एक सेंटर ऑफ डायरेक्शन की हैसियत रखता है, वो अल्लाह की तजल्ली गाह है, उसका बैत मामूर से ताल्लुक़ है। वो घर इसलिए है कि सिर्फ और सिर्फ उसके ज़रिए अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हुआ जाए। लिहाजा जो शिर्क करने वाले मुजरिम हैं, जिन्होंने उसके अंदर बुत रख दिए, बाहर उन्होंने मूर्तियाँ रख दी, जिन्होंने हर तरफ मुशरिकाना माहौल कायम किया, एक देवमालाई एक झूठी और शैतानी तहजीब मुसल्लत की, वो इसका दावा करते हैं कि वो मुतवल्ली हैं काबे के, वो मुतवल्ली हैं मस्जिद हराम के, और जानते हैं कि वो मुनकिर हैं, वो मुलहिद हैं, वो अल्लाह और रसूल को तस्लीम नहीं करते और उसके बाद फिर अल्लाह और रसूल के मरकज़ के दावेदार बने बैठे हुए। मालूम हो जाना चाहिए उनको कि वो इसके मुतवल्ली नहीं बन सकते, वो झूठे मुतवल्ली थे, वो झूठे मुद्दई थे, वो काबिज़ थे, वो गासिब थे, वो अपनी ताकत का इस्तेमाल करते रहे और काबे का इस्तेहसाल करते रहे। उन्होंने इसको दुकान बनाया, उन्होंने इसको तिजारत का अड्डा बनाया और मुख्तलिफ इलाकों से आने वाले हाजियों से वो टैक्स वसूल करते रहे, नजराने वसूल करते रहे। तो वाकया ये है कि मरकज़ तौहीद को उन्होंने नऊज़ु बिल्लाह शैतान का एक अड्डा बना लिया और अपनी हवाए नफसानी को पूरा करने के लिए और मादी तकाज़ों को पूरा करने के लिए उन्होंने इस काबे मुकद्दसा और मस्जिद हराम को और हरम की सरजमीन को और मक्का मुकर्रमा को इस्तेमाल किया। ये उनका हाल रहा है। उनको मालूम हो जाना चाहिए कि मसाजिद की तामीर और मसाजिद की आबादी का हक उनको हासिल है जो अल्लाह पर ईमान रखते हों, आखिरत को तस्लीम करते हों, अल्लाह की इबादत करते हों, अल्लाह के लिए माल खर्च करते हों, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से डरते हों। जिनका ये हाल है वो हिदायत याफ्ता है, उनको ये हक है कि वो मस्जिद के मुतवल्ली बने, उनको ये हक है कि वो मस्जिद हराम और काबा मुकद्दसा की तौलियत संभालें। महज हाजियों को पानी पिला देना और मस्जिद हराम की तामीर का काम कर देना और हाजियों और यात्रियों को खाना खिला देना, महज इस अमल से वो तौलियत के मुस्तहिक नहीं होंगे। ये मादी अमल और ये ताजराना अमल और ये पेशावराना अमल उनको मस्जिद हराम और काबे मुकद्दसा की तौलियत का इस्तेहकाक नहीं देते, मस्जिद हराम का, काबे मुकद्दसा का। बल्कि हर मस्जिद का मुतवल्ली सिर्फ वही हो सकता है जो अल्लाह पर ईमान रखता हो, आखिरत को मानता हो, पैगंबर को मानता हो और अल्लाह के रास्ते में माली और जानी कुर्बानी के लिए तैयार। तो खूब याद रखना चाहिए कि ये दोनों बराबर नहीं है, मोमिन और काफिर बराबर नहीं है, मुअहिद और मुशरिक बराबर नहीं है और नेक और बद बराबर नहीं है और खिदमत करने वाले और तिजारत रचाने वाले बराबर नहीं है। तो ये बात जब उस वक्त कही गई थी, जिस माहौल में कही गई थी, उस माहौल का जो मुशरिकाना निज़ाम था वो हमारे सामने है, तारीख में महफूज किया गया है, सीरत की किताबों में उसको दर्ज किया गया है और जो भी तारीख से वाकिफ़ हैं वो जानते हैं कि उस दौर में क्या हो रहा था और जाहिलियत और इस्लाम को जो जानते हैं, उसके फ़र्क को जानते हैं, वो भी उस जाहिलियत के जो मज़ाहिर थे उनसे वाकिफ है। आज की मौजूदा सूरत हाल में क्या काबे मुकद्दसा और मस्जिद हराम की तौलियत सही हाथों में है? आज जहन में ये बात आती है कि अब तो तौहीद की दावत दी जा रही है, सऊदी ममलकत तौहीद का पैगाम दे रही है। बात
इस तरह पेश की जाती है कि ये समझा जाए कि वो तो तौहीद की दावत दे रहे हैं और शिर्क से न सिर्फ ये कि खुद दूर हैं, दूसरों को दूर रखना चाहते हैं। ये एक बात कही जाती है, एक दावा किया जाता है जो हकीकत के खिलाफ है। क्योंकि मुश्किल ये है कि तौहीद के दायरे को जब महदूद कर दिया जाए कि बस अल्लाह को एक मान लिया जाए और अल्लाह के अस्मा का तस्करा कर दिया जाए और अल्लाह की सिफात का किताब में या बयान में जिक्र आ जाए तो इसको तौहीद समझ लिया जाता है। हालांकि अल्लाह ताला की जो अस्मा है, जो सिफात हैं, अल्लाह की जो खसूसियात हैं, उनमें ये भी है कि मालिक भी अल्लाह है, खालिक पहले अल्लाह है और मालिक अल्लाह है और हाकिम अल्लाह है और कानून साज अल्लाह है। अल्लाह ने अपना जो तारुफ कराया है अपनी किताबों में और आखिरी किताब कुरान पाक में, वो सिर्फ इस हैसियत से नहीं कि माबूद अल्लाह है, मस्जूद अल्लाह है, उसके लिए इबादत कर लीजिए, नमाज पढ़ लीजिए और कुर्बानी दे दीजिए और उसके लिए रोज़ा रख लीजिए और उसके नाम पर लब्बैक लब्बैक कहकर हज कर लीजिए, अल्लाह इसको काफ़ी नहीं समझता। अल्लाह मियाँ का मुतालबा ये है कि तुम्हारी इबादत हो या कुर्बानी हो या ज़िंदगी हो या मौत हो, सब सिर्फ मेरे लिए होनी चाहिए। और जब वो हाकिम है तो हुकूमत अल्लाह ही लिल्लाही रब्बानी होनी चाहिए। अगर हुकूमत रब्बानी नहीं है, अल्लाह वाली हुकूमत नहीं है, बल्कि हुकूमत दरपर्दा अमेरिका की है, बरतानिया की है, सलीबियों की है, सहयूनियों की है, खुफिया तौर पर इसराइलियों की है, डंडा उनका चल रहा है, ताकत उनकी काम कर रही है, उन्होंने गद्दी पे बिठाया, वो है जो हिफाजत दे रहे हैं, वो है जिन्होंने ममलकत सऊदीया और ममलकत इसराइल को जुड़वा बेटों की तरह पाला है और उनको दूध पिलाया है और दोनों के तहफ्फुज़ का वादा कर रखा और दोनों को ये हिदायत दे रखी है कि एक दूसरे को न छेड़ें। जाहिर है कि इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला की हुक्मरानी तस्लीम नहीं है। हुक्मरानी एक इंसान की है जो किसी दूसरे का एजेंट है, हुक्मरानी अल्लाह की नहीं। बल्कि आज सूरत हाल ये है कि जो मुस्लिम हुक्मरान हैं वो ये कहते हैं कि जो मुसलमान, जो मोमिन, जो इस्लामी तंजीमें और जमातें इस बात का मुतालबा करती हैं कि हुक्मरानी अल्लाह की है, तो वो सियासी इस्लाम की अलमबरदार है और सियासी इस्लाम हमें गवारा नहीं। लिहाजा अल इस्लामु सियासी, सियासी इस्लाम, पॉलिटिकल इस्लाम इस वक्त इन जालिम हुक्मरानों के नज़दीक एक गाली बन गया है और ये दहशतगर्दी की अलामत है। लिहाजा जो भी सियासत की बात इस्लाम के साथ करेगा वो दहशतगर्द है। अब इसका मतलब साफ हो गया कि हुकूमत में इस्लाम काबिल कबूल नहीं, बैनुल अक़वामी ताल्लुकात में इस्लाम काबिल कबूल नहीं, दिफा के मसले में इस्लाम काबिल कबूल नहीं, अदालती निज़ाम में इस्लाम काबिल कबूल नहीं, माशियात में इस्लाम काबिल कबूल नहीं, तमद्दुन में इस्लाम काबिल कबूल नहीं, सेकुलर एजुकेशन में इस्लाम काबिल कबूल नहीं, तो फिर क्या मुशरिकाना निज़ाम नहीं है? क्या सजदा कर लेना अल्लाह की तौहीद की आखिरी और अव्वल अलामत है? अल्लाह जब यह कहता है कि वही हाकिम है, इन हुक्म इल्ला लिल्लाह अमर अल्लाह तअबुदु इल्ला इय्याह, हुक्मरानी सिर्फ अल्लाह की है, उसका हुक्म है कि सिर्फ उसकी बात मानी जाए, उसकी इताअत की जाए, उसकी बंदगी की जाए, तो उसके साथ अगर हुक्मरानी में शरीक किया जा रहा है तो शिर्क है। इसलिए मैं कहता हूँ और दलाइल के साथ कहता हूँ कि सऊदी हुकूमत मुशरिक हुकूमत है, उसका रवैया मुशरिकाना है, काफिराना है, उसने तकसीम कर दिया है अकीदे को। इबादत का वो दायरा जिसमें सजदा होता है, क्याम होता है और जिसमें हज का सिर्फ तलबिया होता है, ये तो वो है जो अल्लाह के साथ खास कर दिया गया है। लेकिन अल्लाह ताला की जो दीगर सिफात हैं कि वो मालिक भी है, मिल्कियत इनके ख़ानदान की नहीं है, खजानों का मालिक अल्लाह है, पेट्रोल का मालिक अल्लाह है, सोने का मालिक अल्लाह है, दौलत के तमाम माखिज का मालिक अल्लाह है, और अल्लाह की ये अमानत है और अमानत में खयानत हराम है, और अमानत का तकादा ये है कि जो अबू बकर सिद्दीक और उमर फारूक और उस्मान इब्ने अफ़ान और अली इब्ने अबी तालिब हुकूमत में से लेते थे ज़रूरत के बकदर खिलाफत राशिदा में,
बस उसी के बकदर या उससे मिलता जुलता हक है हाकिम का, जो शूरा की तरफ से मुतय्यन किया जाएगा। वो दौलत के मालिक नहीं है, वो ज़मीन के मालिक नहीं है, वो ख़जानों के मालिक नहीं है। तो क्या ये वाकया नहीं है कि जो मौजूदा हुकूमत है, चाहे वो ममलकत सऊदीया की हो या कहीं दीगर मुस्लिम ममालिक में से कहीं की भी हो, क्या ये सूरत हाल नहीं है कि वो काबिज हैं, वो गासिब हैं, उन्होंने डकैती मारी है, उन्होंने मुसलमानों का माल चोरी किया है, उन्होंने अल्लाह की अमानत में खयानत की है और उस दौलत का उन्होंने इस्तेमाल कर रखा है, वो इस्तेहसाल कर रहे हैं, वो समझते हैं ज़मीन की मिल्कियत हमारी है और जो ख़जाने ज़मीन के अंदर हैं उनकी मिल्कियत हमारी है। तो सवाल ये है कि कैसे ये जायज़ हो गया और कैसे उम्मत के उलमा खामोश हो गए इस पर, उनका मुतालबा ये क्यों नहीं होता कि जो अल्लाह का निज़ाम कुरान में अता फरमाया गया है और नबी ने जो निज़ाम अता फरमाया अमल करके उस पर दिखाया, फिर खुलफाए राशिदीन ने उस पर अमल किया और नमूना पेश किया, उस पर ही अमल होना ज़रूरी है, उसके अलावा दूसरी कोई चीज़ काबिल कबूल नहीं। और इसी तरह जैसे अल्लाह के लिए सजदा होगा, हुक्मरानी भी अल्लाह के लिए होगी, कानून साजी भी अल्लाह के निज़ाम के मातहत होगी और कुरान और हदीस की रोशनी में होगी। कानून साजी इसलिए इस तरह नहीं होगी कि बादशाहत हमारी, मिल्कियत हमारी, कब्जा हमारा, इख्तियार हमारा, इस बुनियाद पर जो कानून हम चाहें बना लें, हरगिज़ हरगिज़ इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती और हरगिज़ हरगिज़ यह अमल मुमिनाना और मुवहिदाना नहीं कहलाए। और सबसे खुली बात यह है कि जो भी अल्लाह की हुक्मरानी की बात करता है उसको दहशतगर्द करार दिया जाता है, उसको यह कहा जाता है कि वो पॉलिटिकल इस्लाम लेकर आ रहा है। तो इस्लाम में क्या दीन और सियासत की तफरीक है? क्या इस्लाम में इबादत और हुक्मरानी की तफरीक है? क्या इस्लाम में सजदे और तालीमी निज़ाम के दरमियान तफरीक की गई है? जाहिर है कि यह वो जहन है जो मुशरिकाना है, जो काफिराना, जो मुल्हिदाना है, लादीनी निज़ाम है और इस लादीनी निज़ाम को इस्लाम का लबादा उड़ा दिया गया है, इस्लाम का लिबास पहना दिया गया है, इस्लाम की दाढ़ी लगा दी गई है और इस्लाम के मज़ाहिर से लोगों को मुगालते में रखा जा रहा है, धोखा दिया जा रहा है। और अवामुन्नास तो बेचारे बात पूरी तरह समझते ही नहीं हैं, लेकिन जो समझते हैं, जो सबक पढ़ाते हैं इस्लामी निज़ाम का, जो कुरान का दर्स देते हैं, जो अल्लाह की सिफात के बारे में जानते हैं, जो ये भी जानते हैं कि जैसे अल्लाह मसजूद है, माबूद है, वैसे अल्लाह हाकिम भी है, आमिर भी है, नाही भी है, शारिक भी है, ये सारी अल्लाह की सिफात हैं, ये अल्लाह के असमा हैं। लिहाजा जिस तरह हम वहाँ पर अल्लाह की बंदगी में किसी को शरीक नहीं कर सकते, हम किसी के सामने सजदा रेज नहीं हो सकते, वैसे ही हम किसी की भी हुक्मरानी को तस्लीम नहीं कर सकते। एक मुसलमान को यह समझाया गया है, कुरान यही बता रहा है, लिहाजा उससे इन्हराफ करना और इस तरह सियासी शिर्क करना, माशी शिर्क करना, तमद्दुनी शिर्क करना, तालीमी शिर्क करना, बैनुल अक्वामी ताल्लुकात में मुशरिकाना रवैया इख्तियार करना और मालिकाना और हाकिमाना अंदाज अख्तियार करके शिर्क करना, ये नहीं बताया जाता। बड़े बड़े सऊदी मौलाना जो हैं, बड़े बड़े मशायख तौहीद पे दर्स देंगे तो लगेगा कि बस आसमान के तारे गिन लिए उन्होंने और हकायक बयान कर दिए, लेकिन वो चालाकी के साथ सिर्फ इबादत वाली तौहीद और शिर्क का जिक्र करते हैं, सियासत और हुक्मरानी वाली तौहीद से भागते हैं, बचते हैं, कतराते हैं, चुपते हैं और ज़बान को मोड़ तोड़ कर यहूदियों की चालाकियों की तरह चालाकियां करते हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि अगर वो ये बात कहेंगे कि हुक्मरानी सिर्फ अल्लाह की है तो उनको जेल में डाल दिया जाएगा या उनको शहीद कर दिया जाएगा। अगर वो ये कहेंगे माशियात सिर्फ अल्लाह की के निज़ाम के मातहत चलेगी और कोई सूदी इदारा नहीं चल सकता, कह के देख लें, बड़े बड़े मशायख हैं और बड़े बड़े उनके बारे में दावे हैं, ज़रा ये कह के देख लें कि कुरान कहता है सूरह बकरा में फरमाया गया कि अगर तुमने सूदी कारोबार नहीं छोड़ा तो अल्लाह और रसूल से तुम्हारी जंग है, कुरान साफ अल्फाज में ये कह रहा है। فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, जब कुरान ये धमकी दे रहा है
और उसके बाद सऊदी बैंक, उसके बाद सूदी बैंक हैं, सूदी कंपनियां हैं, सूदी इदारे हैं, सूदी मामलात हैं, कैसे जायज़ हुआ? अल्लाह रसूल से जंग तो छिड़ी हुई है, हुक्मरानी में जंग अल्लाह से और रसूल से हो रही है, और माशियात में हो रही है, और तमद्दुन में हो रही है, और तालीम व तरबियत में हो रही है। सेकुलर तालीमी इदारे, यूनिवर्सिटी होगी तो सेकुलर होगी। एक दो इस्लाम के नाम पर यूनिवर्सिटियां बना दी जाती हैं, जिनसे कुछ मुल्ला पैदा कर दिए जाते हैं और उनको काम ये सौंपा जाता है कि इलाकों में जाओ, फतवेबाजी करो, आपस के झगड़े पैदा करो, कौम को लड़ाओ और मुख्तलिफ तंजीमों और पार्टियों को लड़ाओ। ये काम है जिसके लिए जामिया इस्लामिया से फारिग किया जा रहा है, जिसकी वजह से तुमको मोहम्मद बिन सऊद की जामिया से फारिग किया जा रहा है, उम्मुल कुरा की जामिया से फारिग किया जा रहा है, ताकि तुम जिस इलाके में जाओ वहाँ लोगों को टकराओ, उनका इत्तेहाद तोड़ देना और उनके खिलाफ फतवेबाजी करना। ये काम है इस्लामी जामियात का। बाकी जितनी जामियात हैं जो असल हैं और गालिब हैं और उन्हीं से अफराद तैयार होते हैं, जिनको कुछ जिम्मेदारियाँ दी जाती हैं, वो सेकुलर हैं। वहाँ लादीनी निज़ाम है जो चल रहा है तमाम डिपार्टमेंट्स में और तमाम शोबों में। तो इस हकीकत को समझना बहुत ज़रूरी है। इसलिए अब ये भी याद रखा जाए कि जब दौरे जाहिलियत था, उस वक्त अल्लाह ताला ये बात फरमा रहा था कि हाजियों को पानी पिला देना और उनकी खिदमत कर देना और मस्जिद हराम की तामीर वामीर करवा देना, इससे काम नहीं बनेगा। ये अल्लाह उस वक्त कह रहा। आज की सूरत हाल ये है कि हाजी वो होटल बुक करने वाले लोग हैं जिनका इंतज़ार रहता है कि इनसे ही तो पैसा लेना है, इन्हीं को तो लूटना है। लिहाजा जो चीज़ 10 रियाल की बिकती थी, वो हज के ज़माने में 50 रियाल और 100 रियाल की, जो कमरा मसलन 100 रियाल में मिलता था, हज के ज़माने में 1000 और 2000 रियाल का वो दिया जाएगा। यानी हज का ज़माना इस्तेहसाल का है, हज का ज़माना लूटने का है, हज का ज़माना कमाने का है, ये होटलों का फ़ायदा हासिल करने का है। इसलिए चारों तरफ होटल कायम किए गए हैं और मकसद उनका सिर्फ इस्तेहसाल है, सिर्फ कमाई है। क्योंकि वो लोग अपने तरफ से खाना खिलाते थे और अपनी तरफ से पानी पेश करते थे, यानी दौरे जाहिलियत में जो मुशरिकीन थे जिनको अल्लाह मुखातब कर रहा है, वो तो हाजी की खिदमत करते थे। और ये बात आम थी कि हाजी को अपने साथ कुछ लाना नहीं, वो ये कहते थे कि भाई हम तो दुयूफुर रहमान हैं, रहमान के मेहमान हैं। और उनका इस्तकबाल होता था, मक्के मुकर्रमा में उनको पानी भी दिया जा रहा है और उनको खाना खिलाया जा रहा है, ये सब अमल किया जा रहा था। कम अज़ कम दौरे जाहिलियत के वो मुशरिक इतने सखी थे, इतने फयास थे और हाजियों का ख्याल इस हद तक रखते थे। आज की जो हुकूमत है ये तो हाजियों को लूटने का काम करती है, और इसने होटल खोल रखे हैं। हरम दर हकीकत एक बड़ा होटल है, आलमी होटल है, और जो खिदमात है उसी तरह की है कि जैसे इंतज़ार में रहता है होटल वाला ग्राहकों का कि आए कोई फंसे तो उससे 10 तरह के किराए लेने हैं और 10 तरह की खिदमात की उजरतें लेनी हैं। तो ये वो सूरत हाल है कि अब मसला सिर्फ कमाई का और इस्तेहसाल का है। इसलिए इनसे कहा जा रहा है कि तुम तौलियत हरम के मुस्तहिक नहीं हो, तुम सियासी मुशरिक हो, तुम माशी मुशरिक हो, तमद्दुनी मुशरिक हो, तुमने अल्लाह की सियादत को और अल्लाह की हुक्मरानी को और अल्लाह की मिल्कियत को कबूल नहीं कर रखा है। मालिक तुम हो, तुम अल्लाह को मालिक नहीं मान रहे हो, और इसी तरह हाकिम तुम हो, अल्लाह को हाकिम नहीं मान रहे हो। और फिर जो बात कही गई, वलम यख्शा इल्लल्लाह, जो अल्लाह के अलावा किसी से न डरे। तुम्हारे दिलों में डर है इसराइल का, तुम्हारे दिलों में डर है तुम्हारे दिलों में अमेरिका का। अमेरिका तुम्हारी हिफाजत करता है, इसराइल खुफिया हिफाजत करता है, सिक्योरिटी फराहम करता है। इसराइल से पहले दिन से तुम्हारे ताल्लुकात थे जो खुफिया थे, और अब वो खुल के सामने आ गए हैं। अल्लाह ताला ने पर्दा हटा दिया है, सबको दिखा दिया है कि पूरी उम्मत को मालूम हो जाए कि ये घुसपैठिए, ये झूठे दावेदार, ये हरम के ठेकेदार और ये काबे और मस्जिद हराम के जिम्मेदार, ये नाजायज़
तौलियत संभाले हुए है, और उम्मत मुस्लिमा पर यह जिम्मेदारी है कि ऐसे मुशरिकों को मुनकरों को हटाकर सही माने में उनको लाया जाए जो मुवहिद हो, उनके दिलों में किसी का खौफ ना हो, जिनके शान इस्तिक्लाल हो, जो आज़ाद हो, पूरी दुनिया की तमाम ताकतों से आज़ाद हो, उनका अपना वजूद हो। कैसी अजीब बात है कि इसराइल में हर मिनट पर एक नई ईजाद होती है। टेक्नोलॉजी ने बेइंतहा तरक्की कर रखी, छोटा सा मुल्क है और उसके पास तवील जमाने पहले की बात है कि 200 एटमी बम थे, एटम बम थे, न्यूक्लियाई पावर उसके पास और न्यूक्लियाई बम है, और सऊदीया के पास बेतहाशा पैसा, तेल अल्लाह ने दिया, सोना है, उस सब का इस्तेमाल अय्याशियों में, बदमाशियों में, रंगीन रातों में होता रहा और हो रहा है, और शहजादों के दरमियान इस दौलत को बांट दिया गया, वो मालिक बन गए उन खजानों के जिनकी मिल्कियत असलन अल्लाह की है, और अल्लाह ने अपने बंदों के लिए उसका इंतज़ाम फरमाया है। तो अब सूरत हाल ये है कि जिनका हाल ये कि वो उनकी लालच भी उनसे वाबस्ता है, खौफ भी उनके उनके दिल में बैठा हुआ है, तो वो इसके मुस्तहिक नहीं थे, और चूँकि वलम यख्श इल्लल्लाह की वो नुमाइंदगी नहीं कर रहे हैं, इसलिए वाकया ये है कि उनकी तौलियत नाजायज़ है, और ऐसे मुवहिदीन की ज़रूरत है कि जो सियासी इस्लाम और तालीमी इस्लाम और माशी इस्लाम और तमद्दुनी इस्लाम और इबादती इस्लाम और अकायदी इस्लाम और मुकम्मल तौहीद को बरपा करें। जाहिर है कि जब हज़रत महदी अलैहिस्सलाम ज़ाहिर होंगे तब तो ये होगा, लेकिन मुतालबा अल्लाह का मुसलमानों से हर दौर में ये है कि वो इसी की कोशिश करें, इसी की जद्दोजहद करें, इसी का इंतज़ाम करें। और इन आयात में ख़ास तौर पर जब ये बात कही जा रही है कि यह हक उन लोगों का नहीं है कि जो किसी नौयत का भी शिर्क कर रहे हों, और इसी तरह ये कि जो ये समझ रहे हैं कि भाई उन्होंने हरम की तौसी कर दी और बिल्डिंग बना दी और एयर कंडीशन कर दिया और वहाँ पे होटल बना दिए तो उनको इस्तेहकाक हासिल हो गया, हरगिज़ नहीं, उन्होंने अपना इस्तेहकाक और खो दिया है, क्योंकि काबा दीवारों से नहीं है, इमारतों से नहीं, फर्श से नहीं, काबे की नस्बत और मस्जिद हराम की नस्बत ईमान से है और अल्लाह के रास्ते की कुर्बानियों से है और नबी पाक अलैहिस्सलाम की जद्दोजहद से है और साहबे किराम की कुर्बानियों से है। उसकी नस्बत वो है और वो नस्बत ही है जो नबी को मिली थी और आपके साहबा को और आले बैत को मिली थी। उस नस्बत के जो भी आलमबरदार होंगे, हामिल होंगे, वही तौलियत काबा के और तौलियत मस्जिद हराम के मुस्तहिक होंगे। आगे और खुल कर ये बात कह दी गई, जो ईमान लाएंगे, जो हिजरत करेंगे, जो अल्लाह के रास्ते में मुजाहदा करेंगे, जो जानी और माली कुर्बान के लिए तैयार होंगे, उन्हीं का बड़ा दर्जा है अल्लाह के यहाँ, वही कामयाब है, उन्हीं को अल्लाह की तरफ से बिशारत है, उन्हीं के लिए रहमत है, उन्हीं के लिए रिजामंदी है, उन्हीं के लिए जन्नतें हैं जहाँ हमेशा अल्लाह ताला उनको क़याम अता फरमाएगा। एक तरफ ये बिशारतें हैं, अल्लाह ताला की तरफ से ये वादे हैं, ये इंतजामात हैं, ये फैसले हैं, ये मर्तबे हैं, ये दर्जे हैं, और आगे चलकर मजीद पूरी कुव्वत से वजाहत करते हुए फरमाया, तुम अगर अपने बाप दादों और भाइयों और रिश्तेदारों को दोस्त बनाओगे बावजूद इसके कि वो कुफ्र को तरजीह दे रहे होंगे, ईमान पर कुफ्र को तरजीह दे रहे होंगे, इस्लाम पर सलीबियत और सहयूनियत को तरजीह दे रहे होंगे, और इस्लामी ज़िंदगी पर अय्याशाना ज़िंदगी को तरजीह दे रहे होंगे, और इस्लामी तहजीब पर मगरबी तहजीब को तरजीह दे रहे होंगे, और अल्लाह की तरफ झुकाव की जगह पर वो अमेरिका की तरफ झुकाव वो इख्तियार कर रहे होंगे, और अल्लाह की के डर की जगह पर सुपर पावर का डर उनके दिलों में बैठा हुआ होगा, और उनके उनके अंदर लालच गैरों से होगी, अल्लाह से तमा और उम्मीद उनके दिलों में नहीं होगी, और वो अपना मौक़िफ़ बदलते रहेंगे, गिरगिट की तरह रंग तब्दील होते रहेंगे, कभी नौबत यहाँ तक पहुँचेगी कि कुरान पाक की सरी आयात को तलबा के कोर्स से निकाल देंगे, चूँकि दुनिया की बड़ी ताकतें उन आयतों को कोर्स में रखने के लिए तैयार नहीं हैं, वो अपना
निज़ाम तालीम बदल देंगे, निसाब तालीम बदल देंगे, खुरच खुरच कर नौजवानों के जहनों से बातों को और हकीकतों को निकाल फेंकेंगे। जो लोग ये काम करते रहेंगे तो याद रखो कि अगर तुम उनसे ताल्लुक़ रखोगे तो तुम जालिम शुमार होगे, तुम्हारा अल्लाह से ताल्लुक़ बाकी नहीं रह जाएगा, क्योंकि सारे रिश्ते अल्लाह के रिश्ते के मुकाबले में ख़त्म हो जाते हैं। जो भी अल्लाह के रिश्ते और अल्लाह से ताल्लुक़ के मुकाबले में अपने किसी भी ताल्लुक़ को तरजीह देगा। आगे मज़ीद ये कहा गया कि तुम्हारा बाप हो, बेटा हो, भाई हो, बीवी हो, ख़ानदान हो, माल हो, दौलत हो, तिजारत हो, घर गृहस्थी हो, किसी चीज़ को भी अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुकाबले में तुमने अगर तरजीह दी तो इंतज़ार करो अज़ाब इलाही का। इससे ज़्यादा सरी और सख्त और खुली बात क्या हो सकती है। अब जहाँ ये सूरत हाल है कि कैसे ही बिगड़ा हुआ कितना ही अय्याश शहजादा हो, वो मालिक है, वो दौलत का मालिक है, वो बड़े बड़े वजीफ़ों का मालिक है, और जो जज़ीरतुल अरब की सरजमीन में दौलत के ख़जाने हैं वो उनका बग़ैर किसी इस्तेहकाक के, ना इस्तेहकाक उसको पैदाइशी हासिल है, ना ख़ानदानी हासिल है, और न इल्मी हासिल है, और न अमली हासिल है, लेकिन उसी को वो सारी दौलत दी जाएगी और वो दीगर अवाम का सरदार बना होगा, वो उनके सरों पर चढ़ा रहेगा। उसके लिए कानून नहीं होगा, वो जराइम करे, वो अय्याशियाँ करे, वो बदकारी करे तो उस पर कानून नाफिज नहीं होगा। दूसरे बेचारे गरीबों को पकड़ पकड़ कर किसी का हाथ काट दिया जाएगा, किसी की गर्दन काट दी जाएगी कि शरीयत का नफाज हो रहा है। ये मुगालता भी है, धोखा भी है, झूठ है, रियाकारी है, इसको हर शख्स जानता है जो वहाँ रह रहा है, और जो दुनिया के दूर से लोग देखने वाले वो भी इसको जानते हैं कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने जैसे फरमाया था कि वो लोग थे कि उनके यहाँ कोई कमज़ोर अगर चोरी करता तो उसका हाथ काट देते, उस पर सजा नाफिज करते, और कोई ताकत वाला, दौलत वाला, ख़ानदान का आदमी जुर्म करता तो उसे छोड़ देते। ये वो जुर्म था जो होता चला आ रहा था, और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इसके मुकाबिल में जो निज़ाम बरपा किया, जब बनू मखज़ूम की एक औरत ने फतेह मक्का के बाद चोरी कर ली थी और उसके बारे में सिफारिश की जा रही थी कि बड़े ख़ानदान की है, इसको माफ़ कर दिया जाए, हुज़ूर ने फरमाया कि अल्लाह के कानून में तरमीम करने का मुझे भी हक़ हासिल नहीं, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, कासिद हूँ, अल्लाह की बात पहुँचाने का काम मेरे ज़िम्मे है और हुक्मरानी अल्लाह की है, इसलिए मैं मजबूर हूँ। उस औरत का जुर्म साबित हो चुका है तो जो सज़ा इस्लाम में है वो नाफिज होगी। और यहाँ तक हुज़ूर ने फरमा दिया, खुदा की कसम अगर मोहम्मद की बेटी फातिमा भी ये जुर्म कर लेती, जाहिर है कि इसका इम्कान ही नहीं था, लेकिन फरमाया कि अगर ऐसा होता तो फातिमा पर भी मैं अल्लाह का हुक्म नाफिज करता, यानी मेरे यहाँ कोई तफरीक नहीं हो सकती क्योंकि मैं अल्लाह का बंदा हूँ। और अल्लाह का बंदा इस तरह के अल्लाह ने मुझे पैगाम दिया है, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मेरा काम है कि रिसालत पहुँचाऊँ, पैगाम पहुँचाऊँ, और मेरा काम ये नहीं कि अल्लाह के कानून में मैं रद्दबदल कर दूँ, मैं ये नहीं कर सकता। ये है इस्लामी निज़ाम, यही वो निज़ाम है जिसको हज़रत अबू बकर ने नाफिज़ किया, हज़रत उमर ने नाफिज़ किया, हज़रत उस्मान ने नाफिज़ किया, हज़रत अली ने नाफिज़ किया, और उसके बाद जो दौर आया वो ज़ालिमाना हुकूमत का दौर आया जिसने अल्लाह के अहकाम में तरमीम शुरू कर दी। तो आज की जो सूरत हाल है वो तो ज़रा जहन पर ज़ोर डालिएगा, क्योंकि आज पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा ये है कि भाई तौहीद इसका मरकज़ है, इस वक्त सऊदी हुकूमत और तौहीद की बात करती है, बिल्कुल झूठ है, मुगालता है, धोखा है, फ्रॉड है, आंखों में धूल झोंकने का अमल है, वो सिर्फ इबादत की तौहीद की बात करते हैं, बाकी जब जहां उससे हटकर जो दायरे कार है, जो असलन हुकूमत का दायरे कार है और जिसकी बुनियाद पर वो आज़ादाना तसर्रुफात करते हैं, वहां वो मुशरिक है, वहाँ वो अल्लाह के निज़ाम के इस दर्जे मुनकिर हैं कि जो अल्लाह की बात करता है उससे वो खारजी करार दे देते हैं, उसको काफिर कह देते हैं या कम अज़ कम दहशतगर्द कह देते हैं। लिहाजा जो भी फ़र्द या जो आलिम या जो तंजीम या जो जमात इसका मुतालबा करती है कि शरीयत इलाहिया का नफाज होना चाहिए और कुल्ली तौर पर होना चाहिए और हर शोबे में होना चाहिए, जब वो ये मुतालबा करता है तो उसकी जगह जेल होती है, जिसकी सबसे बड़ी अलामत हज़रत शेख सिफरुल हवाली दामत बरकातुहुम है, जो बड़े जलील कदर आलिम हैं,
ज़बरदस्त मुफक्किर हैं और अल्लाह ताला ने उलूम शरईया का उनको कमाल अता फरमाया है। उन्होंने सिर्फ ये मुतालबा किया एक किताब लिखकर के शरीयत का नफाज हर शोबे में होना चाहिए, तो उनको जेल में सड़ा दिया जा रहा है, बीमार हैं और जेल में पड़े हैं, किसी वक्त भी इत्तला आ जाएगी कि वो शहीद हो गए। हज़रत सलमान अल औदा जो अल्लामे वक्त है, दाई इस्लाम है, मुफक्किर इस्लाम है और एक ज़बरदस्त आलिम है, उनको भी एक अरसे से जेल में डाल रखा गया है। इसी तरह कितने बड़े बड़े उलमा हैं जिनका सिर्फ और सिर्फ ये मुतालबा है कि अल्लाह की शरीयत का नफाज किया जाए और जो चीज़ें भी खिलाफ शरीयत हैं उनको ख़त्म किया जाए, और जज़ीरतुल अरब जो खालिसतन इस्लाम के लिए मखसूस है उसमें कोई भी मिलावट न की जाए और बैरूनी ताकतों को वहाँ पर अड्डे बनाने का मौका न दिया जाए। जब वो ये मुतालबा करते हैं, इससे बहुत हल्का मुतालबा करते हैं, तो भी उनको सज़ा दी जाती है और उनके साथ जुल्म किया जाता है और ज़्यादती की जाती है। बेइंतहा अफसोसनाक सूरत हाल है, और जो लोग धोखे में हैं उनको चाहिए कि वो धोखे से बाहर आएँ। आँखों पर जिनके पर्दा पड़ा हुआ है उनको चाहिए कि पर्दा हटा दें, और जो मौजूदा सूरत हाल इन हुकूमतों की है उसको समझने के लिए वो जेलों को देखें जिनमें बड़े बड़े उलमा गिरफ्तार हैं, और ये देखें कि कितनी साले इस्लामी जमातों और तंजीमों पर कैसी पाबंदियाँ लगाई गई और कैसे झूठे फतवे उनके खिलाफ दिए गए। इस सूरत हाल को देख कर वो उनकी हकीकत को समझ सकते हैं, वरना समझना बहुत मुश्किल है। प्रोपेगंडा ज़बरदस्त है, पूरी दौलत झूठे प्रोपेगंडे पर सर्फ की जा रही है, और साथ ही साथ अपने आज़ादाना तसरुफात की बुनियाद पर शरीयत को बेखोबुन से उखाड़ कर फेंका जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह आज बहुत बड़ी तादाद में मुसलमानों को ये बात मालूम हो गई है, जो अहले इल्म को बहुत पहले से मालूम थी, लेकिन अभी भी लाखों करोड़ों अफराद इसको नहीं जानते हैं। और इस मामले में सबसे बड़ी रुकावट वो उलमा हैं जिनके मफादात उस हुकूमत से किसी न किसी शक्ल में जुड़े हुए हैं, वो सबसे ज़्यादा मुज़िर हैं, वो यहूदी अखबार और रुहबान के नुमाइंदा हैं। यानी ये बात कसमिया कही जा सकती है कि वही किरदार वो अदा कर रहे हैं जो किसी दौर में अखबार और रुहबान ने किरदार अदा किया था। इसलिए उनके बारे में भी अगर समझना हो तो ये देखना चाहिए कि उनके रुझानात क्या हैं और मुनकर पर नकीर के बारे में उनका मौक़िफ़ क्या है, और अमर बिलमारूफ़ के बारे में उनका अमल क्या है, और इन जालिमों के जुल्म के ख़िलाफ़ उनकी तरफ से इजहार किस बात का हो रहा है, और जो इस्लामी तंजीमें और जमातें हैं उनके ख़िलाफ़ जो झूठी फतवेबाजी हो रही है उसके बारे में इनका मौक़िफ़ क्या है। इससे ही आप सही बात समझ सकेंगे, हक पर कौन है और कौन है जो गलत रास्ते पर चल रहा है और दुनियावी मफादात को उसने तरजीह दे रखी है अल्लाह के दीन पर, अल्लाह की शरीयत पर और अल्लाह के कानून पर। और अल्लाह ने फरमाया वल्लाहु ला यहदी अल-क़ौम अल-फ़ासिक़ीन, जो अल्लाह के हुक्म से खुरूज करते हैं, रास्ता छोड़ देते हैं, उनको अल्लाह हिदायत से महरूम कर देता है। इसलिए किताब सुन्नत की तरफ रुजू करते हुए, हक़ को समझते हुए हक का मुतालबा करना चाहिए, उसका ऐलान करना चाहिए। और जो मुसलमानों का मरकज़ है, पूरी दुनिया का मरकज़ अल जज़ीरतुल अरबिया, ये जज़ीरतुल अरब है, और फिर उसका मरकज़ हरम मक्की और हरम मदनी है, फिर उसका मरकज़ मस्जिद हराम है, मस्जिद हराम का कल्ब काबतुल्लाह है। तो इन तमाम नस्बतों को जो लोग याद रखेंगे और इन्हीं नस्बतों की बुनियाद पर उनकी तरफ से कोई मुतालबा होगा, अल्लाह ताला उनको अपनी नुसरत से नवाजेगा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।